नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आयुर्वेद की पाठशाला चैनल पर। वीडियो को लाइक कमेंट करें एवं शेयर जरूर करें आयुर्वेद ग्रुप्स में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, वेलकम टू द वन मोर लाइव सेशन ऑफ हर्बल हिल्स फेसबुक लाइव सीरीज। लाइव सेशन के ये नए सेशन में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो फ्रॉम पास्ट मैनी सेशन यू हैव सीन दैट वी आर कंडक्टिंग दिस लाइव सेशन जस्ट टू इन्फॉर्म यू दैट हाउ वी कैन मेक योर लाइफ फ्रेंडली एंड स्ट्रॉन्ग इन दिस पैंडमिक सिचुएशन। बट फ्रेंड्स, इट्स नॉट अबाउट ओनली द पैंडमिक सिचुएशन दैट यू हैव टू बी हेल्दी। ओवरऑल ऑल्सो यू हैव टू मेंटेन योर लाइफ स्टाइल एंड बी हेल्दी। So once the situation will get resume and you will be you will be doing your daily work, so at that time also you have to healthy enough to make sure that you are living healthy life and you will be fighting with different diseases and viruses. But in today's scenario you are getting much more time. So you can utilize that, and it is a very precious time. So it can make your life very healthy and strong. And for that purpose, we are conducting and we are inviting expert and doctors for you. So just for you to get all this best information from us, from Herbal Hills. And before going to ahead, I am welcoming you to all new members. And also I'm going to start with our company introduction. So Herbal Hills is India's largest and leading herbal ayurvedic product manufacturer, who produce around 400 plus Ayurvedic products. It's under 9 categories. It's all started back in 2005, where our director, Mr. Dhiren Dalal, introduced our first product of green food supplement. And then later on, he developed the further product line, which include the herbal powder, herbal shots, Ayurvedic juice, single herbal supplement, personal care products, herbal seeds. And the most important product of Herbal Hills is Ayurvedic formulation, which is made from one of the best herbal ingredient, which is medicated cow ghee. बहुत ही deep research के बाद हमारी research team ने ये Ayurvedic formulation का निर्माण किया है, which covers around 24 health categories. इसमें 24 health categories, different health categories का समावेश किया गया है. You can visit our website to see and buy all our products. हमारे सभी products government license and certification से approved है, और ये इंडिया में और इंटरनेशनली सभी जगह पे सभी मार्केट में अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों, इस लाइव सेशन में मैं आपको आगे ले चलता हूँ, और इस लाइव सेशन का आज का सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक मैं आज कवर करने जा रहा हूँ वो है लाइफस्टाइल मैनेजमेंट बाय सिंगल हर्बल सप्लीमेंट। सो कैसे हम हमारी लाइफस्टाइल को मैनेज कर सकते हैं सिंगल हर्बल सप्लीमेंट से, वॉट आर ऑल इट्स बेनिफिट्स, हाउ वी हैव टू टेक इट, एंड वॉट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इम्पैक्ट ऑन आवर डेली लाइफ। सो हाउ So here I would like to invite today's expert, Dr. Anila Nair. Hello, ma'am. Welcome to Herbal Hills. Yeah. So I would like to give some small introduction of Dr. Anila Nair. Dr. Anila has done BAMS in Ayurveda from Kerala, and she is consulting physician as Kottakkal Arya Vidyashala in Seawood, and she is also consulting doctor in Simsar Ayurvedic Clinic Nerul from past 6 years. Pleasure to have you here with us, ma'am. Thank you, Parth. So we'll good continue evening, this session. Yeah, good evening, ma'am. So we'll continue this session, and ma'am, I'll ask some general question which our viewer have already asked us, and we'll go one by one with the question and answer. Is it okay with you? Yeah, fine. So our first and the most important question is, what is single herbal supplement? Single herbal supplement क्या है और इसे कैसे क्या? What is single herbal supplement? अच्छा, तो single herbal supplements वो दवाइयाँ हैं जिसमें सिर्फ एक ही ingredients होता है। आपको पता होगा, there are so many medicines in Ayurveda, उसमें सिर्फ एक ही ingredient है वो medicine में, उसको कहते हैं single herbal formulation. Just like आंवला का चूर्णम, उसको कहते हैं single herbal formula. अश्वगंधा और यष्टि मधु, these are all single herbal formulation. But बहुत common है त्रिफला का चूर्णम. वो त्रिफला का चूर्णम में आपको पता होगा, there are three fruits are there, just like आंवले की, हरी पकी, अंगीठी दही, those are poly herbal formulation. तो
सिंगल हर्बल फॉर्मुलेशन आर दो जिन दवाइयां जिसमें सिर्फ एक ही इंग्रेडिएंट्स होता है. ये जो भी आपने बताया सिंगल हर्बल सप्लीमेंट, ये कंसेप्ट मॉडर्न है या ट्रेडिशनल है? इट्स अ मॉडर्न कंसेप्ट और ट्रेडिशनल कंसेप्ट? अच्छा, ऐसे पूछ सकते हैं. तो आयुर्वेदा इट इज ए 5000 ईयर ओल्ड साइंस. उसमें 70% मेडिसिन आर पोली हर्बल फॉर्मुलेशन. मैंने पहले भी बोला वॉट इज पोली हर्बल फॉर्मुलेशन, वो मेडिसिन है. 70% मेडिसिन आर पोली हर्बल फॉर्मुलेशन. तो वो फॉर्मुलेशन में इसका मतलब ये नहीं है कि सिंगल हर्बल फॉर्मुलेशन आयुर्वेदा में रेफरेंस में नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. सिंगल हर्बल फॉर्मुलेशन आर ऑल्सो दर इन आयुर्वेदा. भाव प्रकाश निघंटू में सबसे अच्छा से विकसित तरीके अच्छा से एक्सप्लेन किया है अबाउट सिंगल हर्बल फॉर्मुलेशन के बारे में. तो दोनों मिक्स है. आयुर्वेदा पोली हर्बल सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं और सिंगल हर्बल उतना उसका ये नहीं है, वो बाकी मेडिसिन में यूज़ करते हैं. लेकिन क्या हुआ, ये टेक्नोलॉजी आज के ज़माने की टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके साइंटिस्ट ने ये सिंगल हर्ब्स को रिसर्च किया और उन लोगों ने ये सिंगल हर्ब्स का एक्टिव इंग्रेडिएंट्स को निकाला और एक्टिव कॉम्पाउंड्स को निकाला और वो हर्ब को एक सिंथेटिक हर्ब जैसा इलाज में यूज़ करने लगा. सो देन इट बिकम्स ए ट्रेंड हो गया, वो सिंगल हर्ब्स का एक ट्रेंड हो गया. फॉर एग्जाम्पल आपको समझने के लिए मैं बता देती हूँ, टर्मरिक हल्दी, वो हल्दी में कुर्क्यूमिन बोल के एक एक्टिव कॉम्पाउंड को साइंटिस्ट ने निकाला और वो एक्टिव कॉम्पाउंड को ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करने लगा. सो एक्चुअली आयुर्वेदा में ऐसा बिल्कुल नहीं है. आयुर्वेदा का थेरापी और वो सब अलग है, उसमें एक्टिव प्रिंसिपल्स का कोई रिलेशन नहीं है. आयुर्वेदा में एक स्वास्थ्य पर्सन और हेल्थी पर्सन और हेल्थ को ऐसा डिफाइन किया है, समदोष सम अग्निश्च समधातु मलक्रिया प्रसन्न आत्मेंद्रिय मनाह स्वस्थ इत्यभिधीयते. सो व्हाट इज स्वस्थ और हेल्थी मींस, हेल्थ मींस समदोष, दोषास शुड बी इन बैलेंस कंडीशन. सम अग्नि, अग्नि शुड बी इन इक्वल और बैलेंस्ड फॉर्म. एंड धातु शुड बी इन बैलेंस्ड फॉर्म, दैट इज स्वस्थ. स्वस्थता को और हेल्थी पर्सन और हेल्थ को वही कहते हैं. तो आयुर्वेदा का ट्रीटमेंट भी यही है. तो व्हेन वी चूज ए ड्रग फॉर ए ट्रीटमेंट पर्पस, वो हम एक ड्रग को चूज करेगा तो उसमें ये एक्टिव प्रिंसिपल्स वो नहीं देखते हैं. हम फाइव कॉम्पाउंड्स को देखते हैं, वो है रसा गुणा वीर्या विपाका एंड प्रभावा. व्हाट इज रसा इज, अगर हम एक ड्रग को टेस्ट करेगा कुछ टेस्ट आ जाएगा, वो टेस्ट है रसा. शायद मधुरा होगा, अमला होगा, स्वीट होगा, कड़ू होगा, बिटर होगा, दैट इज रसा. एंड गुणा इज उष्णा एंड शीता, सॉरी क्वालिटीज, क्वालिटीज को गुणा कहते हैं. व्हाट आर द क्वालिटीज ऑफ दैट ड्रग. एंड वीर्या, वीर्या इज द गुण. उष्णा और शीता हम सबको पता है, इट इज ए कॉमन नॉलेज दैट पीपल यूज टू से गार्लिक इज उष्णा. सो इट इज उष्ण वीर्या. फ्रूट्स आर ऑल शीता इन quality. So that is Chitta Virya. And Vipaka. Vipaka is a post-digestive effect or taste. After the digestion, एक taste आ जाता है, उसको Vipaka कहते हैं. And next last is the Prabhava. Prabhava means a unique quality. Other than this Rasaguna, Virya, Vipaka, a unique quality will be there for a drug. उसको Prabhava कहते हैं. So these are the five components we look into for why choosing a drug. So these five components में हम we can निश्चय कर सकते हैं what is the effect of dosha, what how does drug work on our body, what is the काम karma of that drug. So based on these, so there is no active principles in Ayurveda. Ayurveda basically depends upon rasa guna virya vipaka prabhava of a drug. So we can't say whether it is modern or whether it is Ayurvedic. ये ड्रग्स सब आयुर्वेदा में रेफरेंस है, ये सब ड्रग्स का रेफरेंस आयुर्वेदा में है. लेकिन एक 19th सेंचुरी से इसका थोड़ा ट्रेंड आ गया, एक्टिव प्रिंसिपल्स को निकाल के ये दे हैव मेड इट एज अ सिंथेटिक ड्रग. ओके, सो बहुत ही अच्छी तरीके से मैम ने यहाँ पे आयुर्वेदा का एक संस्कृत में अच्छा सा वर्णन किया हुआ है. थैंक यू मैम फॉर दिस. सो वी गो फर्दर फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो ये आजकल के जो मतलब यंग जनरेशन है जो मानते हैं कि जो चूर्ण है या आयुर्वेदिक चूर्ण या मतलब जो भी जड़ी बूटियां है औषधियां है वो चूर्ण फॉर्म में लेना पसंद नहीं करते वो लोग मोस्टली मॉडर्न और वेस्टर्न वर्ल्ड में. सो व्हाट इज द यू नो रिप्लेसमेंट ऑफ दैट. या आजकल या दैट इज अ गुड क्वेश्चन बिकॉज चूर्णस
इट इज़ वेरी डिफिकल्ट बिकॉज ऑफ द पैलेटेबिलिटी, ये टेस्ट के वजह से, बिटर टेस्ट के वजह से ये लोगों को स्पेशली किड्स के लिए बहुत मुश्किल होता है चूर्ण लेने में. लेकिन चूर्ण इज सच ए इम्पॉर्टेंट, चूर्ण मीन्स वॉट इज चूर्ण इज दैट इज ए, हम एक ड्रग को ड्राई करते हैं और उसको पाउडर करते हैं, उसको चूर्ण कहते हैं. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ चूर्ण लाइक अति स्थूल सूक्ष्म एंड अति सूक्ष्म चूर्ण सार्दर. सो वॉट इज द इफेक्ट ऑफ चूर्ण इज चूर्णज आर वेरी माइन्यूट एंड उसका सर्फेस एरिया इज वेरी स्मॉल. बिकॉज ऑफ दैट इफेक्ट ऑफ अब्सॉर्प्शन बहुत अच्छा से हो जाता है, जल्दी अब्सॉर्ब हो जाता है. और नेक्स्ट थिंग इज उसका शेल, देर इज नो प्रिजर्वेटिव्स इन चूर्ण. सो दैट वाइज इट इज अ वेरी गुड थिंग. एंड अगेन मेटाबॉलिज्म और अब्सॉर्प्शन ऑफ चूर्ण अर्ली ऑनसेट होता है, तुरंत हमारे टंग में वो टच करते हैं उसका एक्शन होता है. सो चूर्ण इज बेसिकली एक्चुअली इट इज गुड, बट बिकॉज ऑफ अनपैलेटेबिलिटी उसका टेस्ट के वजह से पीपल रिजेक्ट चूर्ण. सो नाउएडेज वी आर हैविंग ऑप्शंस इन मार्केट में, बहुत सारा ऑप्शन अवेलेबल है जस्ट लाइक कैप्सूल फॉर्म में. अभी ये चूर्ण इज अगेन यू कैन गेट इन कैप्सूल फॉर्म. सो बेटर टेक इन कैप्सूल फॉर्म में आपको, आप लोगों को ले सकते हैं. लेकिन कैप्सूल्स में क्या होता है, प्रिजर्वेटिव ऐड होता है. इफ़ यू वॉन्टेड नॉन प्रिजर्वेटिव थिंग देन चूर्ण इज द बेस्ट थिंग. एंड आपको उसका डोसेज भी बहुत कम लेना है. When considering the tablets or capsule form, dosage of churna is very less. Minute doses in different timing. वो ले सकते हैं. तो churna is a better option, but if regarding taste issue, you can take capsules. So do we need to any prescription for this? Doctor's concern, something like that? Yeah, obviously, obviously. Because for every Ayurveda medicine, there is a wrong concept that Ayurveda is very safe because it is a herbal preparation, so it is very safe. ऐसा एक ये है misconception है. So there is people all think that it is a very easy way and very safe है. लेकिन बिल्कुल नहीं है, ये safe नहीं है. Because there are so many अवस्थाज है, एट वॉट स्टेज वी हैव टू टेक द मेडिसिन, एट वॉट एज, वट डोसेज क्या है, ये सब हमको वी हैव टू थिंक. एंड आपका हिस्ट्री लेने के बाद ये डॉक्टर सजेस्ट करेगा ये मेडिसिन आपको चाहिए या नहीं. ऐसा ही बिकॉज ऑफ एवरी वर आयुर्वेदा इज एक्सप्लेन्ड एंड एवरी डॉक्टर्स एक्सप्लेन द इंडिकेशन ऑफ मेडिसिन. एंड पीपल थिंक दैट ओके आई हैव दिस प्रॉब्लम एंड मुझे ये लेना चाहिए, और जाके ओवर द काउंटर दे विल गेट द मेडिसिन. So that is it is a worst thing. You are not supposed to take any medicine because after all it is a medicine and it acts on your body accordingly. So every time when you are taking a medicine, you should have a prescription or you should visit a physician. Okay, great. And so what are the most single herbal supplement which is beneficial in our daily routine? What are its benefit to our daily life? ओके, सो डेली लाइफ में है ना, हमारा घर में है, किचन में है, सबसे बिगेस्ट फार्मेसी इटसेल्फ इज किचन. किचन में है, हमको पूरा फार्मेसी हमारा किचन में है. बिकॉज ऑफ दैट वी आर यूजिंग इतना स्पाइसेस हमारे डेली रूटीन में, हमारा स्पाइसेस का लेवल भी बहुत ज़्यादा है. जीरा है, हिंग है, शैलट्स है, जिंजर है, एवरीथिंग, धनिया, एवरी हर्ब्स वी आर यूजिंग डेली. मे बी बिकॉज ऑफ दैट अवर इम्यूनिटी, आज के ज़माने में ये कोविड इन्फेक्शन की वजह से people are searching for immunity because but hamare people ko, we Indians are having good immunity because we are taking this much of spices ke wajah se. So daily life mein bahut sara spices hai aur herbs hai that we are going through, but fir bhi thoda hai which thoda jankari chahiye logon ke liye, logon ke soch mein ye chahiye, this is there is something important. So one of the such drug is guduji. सबको पता होगा गुडूजी क्या है. नॉर्थ इंडिया में इसको गिलॉय कहते हैं, तो अलग अलग नाम्स है संस्कृत में उसका, लेकिन गिलॉय इज द वर्ड फॉर महाराष्ट्रियंस माइट बी नोइंग और नॉर्थ इंडियंस माइट बी नोइंग. सो उसका ये इतना अच्छा इम्पोर्टेंट ड्रग है इन आयुर्वेदा ऑन सो मेनी बीमारियों को. इट इज़ यूज इन वेरी डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीजेस. सो गिलॉय इज टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया. सो वॉट अबाउट गिलॉय इज, इट इज़ ए स्मॉल श्रब. जस्ट लाइक आजकल घर में हम एलोवेरा है, हमारे घर में तुलसी होगा, जस्ट लाइक दैट वी हैव टू प्लांट दिस गिलॉय.
because giloy is having such an important therapeutic action. So giloy is a shrub jaisa hai, climbing shrub hai, wo हमारे घर में होना चाहिए, पौधा होना चाहिए सबके, बिकॉज अक्यूट इन्फेक्शन, तुरंत आपको एक इन्फेक्शन आ गया आपके पास, गिलॉय आपके घर में है तो उसका एक वन इंच पीस काट के यू कैन मेक इट एज अ डेडिकेटेड वाटर, जस्ट लाइक पानी बनाना है, उबलना है और वो पानी पिएगा तो आपका अक्यूट इन्फेक्शन में तुरंत वो काम करता है. तो दैट इज अ बेस्ट ड्रग इन, इट शुड बी नीडेड इन एवरी हाउस. एंड नेक्स्ट थिंग इज गुडूजी. इन शास्त्र गुडूजी इज कंसिडर्ड एज ए गुडूजी कटुका तिक्ता कषायोष्ण लघु अग्निदीपनी संग्राहिणी कषायोष्ण लघु अग्निदीपनी दोषस्त्रय आमत्रिड्डाह मेह कासाश पांडुरां कामला. ऐसा सो मेनी इंडिकेशंस आर देयर फॉर गुडूजी. सो गुडूजी इज कंसिडर्ड एज रसायनी. गुडूजी कटुका तिक्ता स्वातुपाग रसायनी, इट इज रसायनी, रसायन ड्रग. What is rasayana? Rasayana is a therapy where all our dhatus are badhte hain. We can promote all our dhatus. Maine pehle bhi bola swast ye hai, uska dhatu, sama dhatu should be, all the dhatus should be in a normal condition. So guduji is the best rasayani drug. What type of rasayana? It is a medhya rasayana. It is a brain tonic. So bachcho ke liye aur koi anxiety problem, depression, wo sab ke liye guduji is a best drug of choice. Guduji ka अगर कोई प्रॉब्लम है मानसिक तनाव को भी वो दूर करता है. और नेक्स्ट थिंग इज इट इज़ एन इम्यूनिटी बूस्टर. मैंने पहले भी बोला आजकल इम्यूनिटी के लिए इतना लोग मरते हैं, तो इम्यूनिटी इज ए दिस ड्रग इज एन इम्यूनिटी बूस्टर. सो इम्यूनिटी बूस्टर इसलिए बिकॉज इट इज हैविंग लॉट ऑफ एंटी ऑक्सीडेंट्स भी है इसमें. सो रोगों से ये रक्षा करते हैं हमको और रोगों को लड़ने के लिए भी ताकत मिलते हैं हमारा बॉडी के लिए वाइल टेकिंग गुडूजी. एंड नेक्स्ट थिंग इज इट वर्क्स ऑन ऑल द धातुज इन आवर बॉडी फॉर पाचन तंत्र को ये मजबूत करते हैं. अग्नि दीपन है, मीन्स इट इम्प्रूव्स द एपेटाइट. सो अग्नि इज गुड वाइल टेकिंग, और अग्नि विल बी गुड वाइल टेकिंग गुडूजी. एंड आम पाचन especially it works on ama pachan. Ama, it is a toxin, we can correlate aisa hi ama kya hai, lekin fir bhi keh sakte toxins jaisa hai body mein hai to wo isko neutralize karte hai aur pachan karte hai. Aur next thing is sangrahini. Sangrahini is the word used in text to, it means that it can absorb the excess moisture from the mala stools. So if patients like IBS patients ko bhi this is a best drug of choice. अदर थिंग इज मलेरिया में भी ये अच्छा ड्रग है बिकॉज इट कैन ये प्लेटलेट्स का कमी को अच्छे से काम करते हैं वो कमी के लिए. बिकॉज पांडू इज एन इंडिकेशन इन गुडूजी. सो अनीमिया और प्लेटलेट्स का कमी है तो गुडूजी इज ए गुड ड्रग ऑफ चॉइस. एंड नेक्स्ट कम्स इन्फेक्टिव फीवर्स. मैंने बोला कोई भी इन्फेक्शन है आपके बॉडी में, लाइक ज्वरा है, फीवर है, और कोई भी कासी और एलर्जी कोई भी है, कोई भी इन्फेक्टिव फीवर्स और इन्फेक्शंस है आपके बॉडी में, ये इट इज़ वो तुरंत आपको फ्रेश लेना है. एक्चुअली अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो यू कैन गो फॉर द ड्राइड वर्शन ऑफ गुडूजी चूर्णम, एंड दैट इज़ द बेस्ट ऑप्शन फॉर, बिकॉज आमपाचक एंड अगेन इट इज़ हैविंग ए गुणा, दैट इज़ रक्त शोधक. आपका स्किन में एक्ने है, सिर्फ छोटा सा पिम्पल्स है, वो पिम्पल्स से आपको बिग एक्जिमा और डैंड्रफ है वो सब निकालने के लिए गुडूजी काम करता है. सो गुडूजी इज़ ए बेस्ट ड्रग एंड इम्पॉर्टेंट ड्रग, एंड सबके घर में ये होना चाहिए. ऑस्टियोआर्थराइटिस लाइक आम वात के लिए भी इसका पानी सिर्फ पिएगा, वन इंच डाल के पानी बना के वो पानी पिएगा तो भी इट इज़ वेरी इफेक्टिव. सो गुडूजी पानम is very much effective for amavata and rakta shodhaka. Gouty arthritis ke liye bhi ye achcha se kaam karta hai. So the thing is, but maine bola koi bhi hai indications, koi bhi hai, lekin aap doctor ke paas jana hai. Ye tridosha shamak hai lekin fir bhi pitta zyada kam ho jayega, pitta shamak drug jaisa. आपको ज़्यादा थर्स्ट है, जलन है बॉडी में, ये अच्छे से काम करते हैं. लेकिन बाकी फिर कुछ लोग होगा ये इंडिकेटेड नहीं होगा, तो डॉक्टर के पास जाके आप पूरा हिस्ट्री बताने के बाद डॉक्टर फिक्स करेगा कौन सा ड्रग आपका ड्रग ऑफ चॉइस है. सो गुडूजी इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ड्रग दैट एवरी घर में होना चाहिए. नेक्स्ट इज अश्वगंधा. अश्वगंधा अभी आजकल या
Yeah, so we have questions on Guruji. So first we will answer that and then later on we can continue. So here Mr. Virendra Khatri ne pucha hai ki is Guruji suitable for old age people to improve immunity? Yeah, actually immunity, ye immunity sirf ek drug se nahi hota hai, sirf ek din mein aapka immunity zyada nahi badhta hai. इम्यूनिटी इज जस्ट लाइक कालकृता इम्यूनिटी, आपका डाइट, आपका आहारा, आपका विहारा, ये सब अच्छा है तो आपका इम्यूनिटी बढ़ जाता है. लेकिन ये इम्यूनिटी बूस्टर है, आपको लोगों के लिए यूज कर सकते हैं. जस्ट विद इन वन डे आपका इम्यूनिटी नहीं बढ़ जाएगा. ओल्ड पीपल के लिए भी और बच्चों के लिए भी गुरु जी इज ए बेस्ट इम्यूनिटी बूस्टर. उसके डोसेज में आप लेना है. अगर आप ओल्ड एज है तो बहुत कम डोज में पानी बना के पी सकते हैं. सो यू कैन श्योरली यूज फॉर इट एज ए इम्यूनिटी बूस्टर. बट मैंने बोला सिर्फ एक ड्रग नहीं है इम्यूनिटी, सिर्फ एक दिन में भी आपको इम्यूनिटी नहीं मिल जाएगा. इट इज जस्ट लाइक आपका हेल्थी लाइफ स्टेटस के वजह से आपको अच्छा इम्यूनिटी मिल जाएगा. आपका धातु उसको पोषण मिलने के लिए अच्छा से लाइट फूड रेगुलरली लेना है. जंक फूड सब यू हैव टू अवॉइड जंक फूड. उसके बाद एक्सरसाइज होना चाहिए. धातु एम्प्टी स्टमक में एक्सरसाइज होना चाहिए. नेक्स्ट कम्स द वाटर, बॉइल्ड पानी पीने का है. ये थ्री थिंग्स एटलीस्ट इफ यू आर फॉलोइंग इन योर डेली लाइफ योर इम्यूनिटी इज गुड. अगेन फॉर इम्प्रूविंग द इम्यूनिटी यू कैन यूज गुडुजी. ऑब्वियसली यू कैन यूज गुडुजी. थैंक यू मैम. हमारे सुनील सर ने भी एक क्वेश्चन पूछा है कि व्हाट इज द बेस्ट इंटेक ऑफ गुडुजी घी लॉय. सॉरी What is the best intake? How we can take Giloy and Guruji? अच्छा, मैंने बोला fresh form में गुरुजी लेगा तो that is the best thing. Fresh पौधा होना चाहिए आपके घर में. 1 inch piece काट के 1 liter पानी में डाल के अच्छा से boil करना है. वो पानी बीच बीच में lukewarm वो पानी पीने का है. That is the best method to drink or take गुरुजी. But अगर आपके पास फ्रेश गुडुजी नहीं है तो यू कैन ऑप्ट फॉर ड्राई गुडुजी पाउडर. स्टेम इज द मेन पार्ट वी आर यूजिंग. वी आर नॉट यूजिंग द लीव्स और रूट पार्ट. स्टेम इज द पार्ट विच वी नीड टू यूज. एंड वो स्टेम का पाउडर ड्राई फॉर्म में मिलते हैं. वो फॉर्म उसमें से 3 to 6 grams मतलब 2 चुटकी, 2 pinches इज इनफ इन 1 liter ऑफ वाटर. बॉइल दैट एंड ड्रिंक दैट वाटर रेगुलरली. ओके, one more question from Aarti ma'am. That is, so the guruji is also good for fighting with the corona? Obviously guruji is a very important drug. Aajkal maine bola not only corona, koi bhi infections hai, because guruji is having tikta rasa. Because of tikta rasa it will do amapajana. This amapajana itself is a treatment for infections ke liye. So because of that guruji can obviously do a good अच्छा काम कर सकते हैं इन्फेक्शंस में. ये पानी रेगुलर अगर आप एक्सपोज्ड हो इन्फेक्शंस में देन यू कैन टेक दिस मेडिसिन एज मेडिकेटेड वाटर. यू कैन हैव दिस गुडुजी. थैंक यू डॉक्टर. या सो यू कैन कंटिन्यू फर्दर फॉर योर नेक्स्ट. ओके, नेक्स्ट ड्रग इज अश्वगंधा. अश्वगंधा इज कंसीडर्ड एज ए पावरफुल मेडिसिन ऑफ आयुर्वेदा बिकॉज अश्वगंधा इज ए बल्लिया ड्रग. इट इज कंसिडर्ड एज ए बला. बल्लिया मीन्स दैट गिव्स बला टू द पेशेंट. और इफ देयर इज बहुत थकावट है और आपके बच्चे लोग को वेट नहीं बढ़ रहा है, अगर वो सब टेंशन है तो इट इज अ सूटेबल ड्रग बिकॉज इट कैन गिव्स द पावर और बला और द स्ट्रेंथ टू द पेशेंट और पर्सन. So first thing is, it is also again a rasayani. Ashwagandha, anila sleshma, shvitra, shodha, kshayapaha. Again, balya rasayani, kashayoshma, atishukladha. So atishukladha means shukladhatu ko bhi ispe kaam hai. Shukladhatu, oligospermia, aisa kuch sexual disorders hai to bhi isme kaam hai. Again, it is a rasayani. Rasayani means, maine Guruji mein bhi bola, rasayana, labhopayohi shastanam, rasadinam, rasayana, that is rasayana. All the dhatus of our body will be promoted. Because badhte hai, sab dhatu ko achcha se poshan milte hai. Especially Ashwagandha, it improves the shakti. Of ojas also. Ojas is the essence of all the dhatus. Wo ojas ko bhi ye achcha se promote karte hai. So ashwagandha can be considered as one of the important and powerful drug
फॉर वेट लॉस के लिए, अगर कुछ लोग वेट लॉस के लिए, वेट लॉस होता है तो यू कैन टेक दिस मेडिसिन विथ मिल्क एंड शुगर. 1 teaspoon इज इनफ. मोर देन 3 to 6 grams, डिपेंडिंग अपॉन द स्टेटस, यू कैन टेक 1 teaspoon विथ मिल्क एंड शुगर फॉर वेट लॉस पेशेंट्स. एंड आजकल जिम जाता है सब लोग, एक्सेस वर्कआउट करते हैं, इंटेंस वर्कआउट करते हैं, उन लोगों को मस्कुलर फटीग होता है और वो लोग को भी ये अच्छा से काम करता है. और नेक्स्ट थिंग, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स के लिए वो नॉट ओनली इट प्रमोट द ब्रेस्ट मिल्क बट ऑल्सो द क्वालिटी ऑफ द ब्रेस्ट मिल्क विल बी गुड वाइल टेकिंग गुड अश्वगंधा. एंड मैंने पहले भी बोला शुक्लधा, अति शुक्लधा, दैट इज द वर्ड यूज इन शास्त्र. इट मीन्स इट कैन प्रमोट द शुक्र धातु, नॉट ओनली ऑल धातुस बट स्पेशली टू द शुक्र धातु. सो ओलिगोस्पर्मिया, देयर इज अ काउंट इज लेस फॉर स्पर्म काउंट इज लेस, देन यू कैन टेक दिस अश्वगंधा विथ मिल्क एंड शुगर. And it also again promotes the Shukla, and also quantity and quality of the Shukra will be good. And Nervine tonic, jaisa use kar sakta hai, koi bhi patients ko, diabetic patients ke especially there will be neuropathy. So neuropathy ko treat karne ke liye bhi ye acha hai. अगर आपके जॉइंट्स में सूजन है उसके लिए अच्छा है. वो सब मैंने बोला डॉक्टर के पास जाना है, ये सब जस्ट इंडिकेशंस है. आपको कोई भी बीमारी है, गो टू द डॉक्टर एंड ही विल डिसाइड और ही शी विल डिसाइड व्हाट इज टू बी गिवन. बट फिर भी ये सब काम करते हैं. और नेक्स्ट थिंग इज अश्वगंधा. नाउडेज अश्वगंधा इज हैविंग रिसर्च इज गोइंग ऑन अगेंस्ट COVID-19 के लिए रिसर्च चालू है. इट इज कंसिडर्ड एज ए पोटेंशियल ड्रग अगेंस्ट COVID-19 बिकॉज अश्वगंधा का विथेनॉन एक एक्टिव कंपोनेंट है. वो कॉम्पाउंड को निकाला और बीस वैक्स का केप बोल के एक इंग्रेडिएंट है, वो उसको भी दोनों को निकाल के दोनों COVID-19 के लिए रिसर्च चालू है अभी डाया लैब ने एट IIT दिल्ली एंड Advanced Institute of Science Technology Japan. वो दोनों एक कोलाबरेटिव स्टडी चालू है अभी अश्वगंधा के ऊपर. HCQ ड्रग है अभी चालू, सब लोग यूज कर रहे हैं. उसके लिए बदले के लिए ये ड्रग यूज कर सकते हैं या नहीं, उसका एक रिसर्च अभी चालू है. ए क्लिनिकल ट्रायल इज गोइंग ऑन. सो विथेनॉन कैन कंप्लीटली ब्लॉक द वायरस टू that virus entry into the cell membrane. That is what they have found. Research mein ye samajh aaya, ye virus aa rahe hai, wo enter karte hai cell membrane, wo ashwagandha ka vitanon ko that stop kar sakta hai. So that is the thing. So ashwagandha is also again rasayana hai, balya hai, aap achha se usko istemal kar sakta hai aapka body mein as an immunity booster and also for inoculation fatigue ke liye bhi use kar sakte hai. And also it works as a wo sleep, agar disturbed sleep hai, anxiety hai, uske liye bhi ye acha hai. And there is one more drug like shundhi, sound bolta hai ye marathi log, dry ginger powder hai, adrak hai dry ginger, uska dried form. Hamara south indians mein hamara ghar mein hoga, sabke ghar mein hoga wo. We used to take it for infections. So infections ke liye koi zukam, sardi zukam hai, to we make a chuk kapi. That is made up with this dry ginger powder. So that is the first medicine which we give before going to the doctor. This chuk kapi is the first thing for cold and all. Just like that, this chuk, this dry ginger, or usko bolte hai shundhi in Sanskrit. So shundhi is again a powerful drug or which can fight against this infections. Bache log ko अगर इन्फेक्शन फीवर है तो तुरंत ये पानी देना है बच्चों को, बिकॉज देयर एपेटाइट विल बी वेरी लेस. इट कैन बी यूज्ड एज एन एपेटाइजर. बिकॉज ऑफ दिस मेडिसिन आपका एपेटाइट बढ़ता है और भूख बढ़ता है और इन्फेक्शन थोड़ा सा जाएगा. सो अगेन सामवाता कंडीशन, इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस, अगर जॉइंट में सूजन है वो सब के लिए भी ये पानी पी सकते हैं. अलॉन्ग विद गोखरा भी ऐड करना पड़ेगा, वो भी ऐड करके सामवाता कंडीशंस में भी शुंडी यूज कर सकते हैं. शुंडी इज अगेन, अगर आपको बॉडी में पेन है, सॉरी अब्डोमिनल पेन है, तो शुंडी पानी अगेन पी सकते हैं. तो अगेन घर में रसोई में ये शुंडी का भी एक इंग्रेडिएंट आपके घर में होना चाहिए. सो दीज आर द मेडिसिंस विच वी, थ्री मेडिसिंस विच वी कैन यूज इन आर डेली लाइफ. थोड़ा सा जानकारी दिया है मैंने, लेकिन मैंने फिर भी बोल रहे हैं कोई भी ड्रग आप खुद से ही नहीं यूज कर सकते. एज इफ इट प्रमोट्स इम्यूनिटी का मतलब ये नहीं है आप तुरंत जाके ये पीना है. आपको स्टेटस और हिस्ट्री डॉक्टर से बोलना है क्या स्टेटस है. मैंने बोला अश्वगंधा, अश्वगंधा तो एक
वाता कफ शाम होता है, लेकिन अगेन इट इम्प्रूव द पित्त. सो पित्त ज्यादा होगा अगर आपका बॉडी ऑलरेडी आपको एसिडिटी वगैरह है एंड वी आर टेकिंग अश्वगंधा, देन आपको पित्त ज्यादा हो जाता है, एसिडिटी ज्यादा हो जाएगा. सो जुडिशियसली एंड वाइसली यू हैव टू टेक ए मेडिसिन आफ्टर कंसल्टिंग ए डॉक्टर. Very smoothly you are taking this session with the Sanskrit also, with the Ayurveda merging. Yeah. So we are taking ahead with the general question now. So on the single herbal supplement. So there is a question of Virendra Khatri and Kavita is that there is any single herbal supplement for hair treatment? Yeah. Actually, hair, hair is considered as a mala of धातु, अस्थि धातु. तो आपका अस्थि धातु इज गुड, देन योर हेयर विल बी गुड. सो दैट इज अ सिंगल सिंपल एक्सप्लेनेशन विच आई कैन गिव. फॉर हेयर के लिए यू कैन टेक इन अप्लाई आमला चूर्णम इन योर हेयर एंड ऑल्सो इंटरनली ऑल्सो त्रिफला चूर्णम इज अ बेस्ट थिंग फॉर योर हेयर. त्रिफला इज अगेन ए रसायन दैट कैन गिव यू ए गुड हेयर के लिए भी अच्छा है, आपका बॉडी पूरा बॉडी के लिए. सो वी कॉन्ट ट्रीट विदाउट सीइंग द पेशेंट. आई कॉन्ट से विच ड्रग इज इफेक्टिव फॉर हेयर बिकॉज देर आर सो मेनी थिंग्स आर रिलेटेड टू द हेयर. लाइक आपको अनिमिया होगा, आपको थायराइड होगा, आपको न्यूट्रिशनल डेफिशेंसी होगा, क्या चीज़ के वजह से आपको हेयर प्रॉब्लम है उसके हिसाब से वी विल ट्रीट. बट स्टिल यू कैन टेक त्रिफला चूर्ण, दैट इज अ चूर्ण विच यू कैन टेक फॉर हेयर. Thank you, doctor, for this hair treatment from herbal supplement. So one more question is from Hiren that what are the single herbal supplement is available for weight loss? Weight loss के लिए आपके हमारे पास बहुत सारा ingredient है. उसमें अभी trending में है Garcinia वाला. Garcinia का capsule form में available है. वो you can take it for weight loss के लिए. Again Trikatu. Trikatu is also इट इज़ ए रूक्ष ड्रग एंड इट कैन आपको बॉडी का वेट लॉस. बट स्टिल मैंने बोला ऐसा नहीं बोल सकते ये आपको तुरंत जाके यू शुड नॉट टेक ए मेडिसिन आफ्टर कंसल्टिंग. वेट लॉस, वेट गेन इज अगेन हॉर्मोनल इम्बैलेंस होगा और आपके बॉडी में डायबिटीज और अदर कुछ डिजीजेस होगा तो उसके हिसाब से वी कैन गिव द मेडिसिन. एक्सरसाइज एंड डाइट इज द फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट फॉर वेट लॉस अदर देन ऑल द सिंगल हर्ब्स. तो फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट इज एक्सरसाइज एंड डाइट, उसके बाद ही आता है मेडिसिन का काम. ओके, डेफिनेटली डेफिनेटली मैम. सो वन मोर क्वेश्चन इज दैट फ्रॉम सचिन दैट प्लीज सजेस्ट सम सिंगल हर्बल सप्लीमेंट फॉर टू इंक्रीज द पीएच लेवल. पीएच लेवल टू फाइट अगेंस्ट फॉर द इंप्योरिटी इम्यूनिटी टू फाइट अगेंस्ट कोरोना वायरस. ओके, गुडूजी. गुडूजी इज द फर्स्ट चॉइस. फर्स्ट चॉइस इज गुडूजी अगेन because it is raktashodhaka and amapachana. Maine pehle bhi bola it is rasayana also. So it is the first medicine, first choice of medicine for corona ke liye. Aapko agar aap thoda sa infection infected persons ke paas gaya hai aur aapko thoda dar lag raha hai, aapko chances hai, to you can start taking guduji pani immediately along with the diet and exercise. Diet and exercise is the first priority, then comes the medicine. So guduji is the first thing to fight against corona. Okay. And one last question, I think so. If there is a question, audience, you can ask here in the comment box. So one question is, what is the best single herbal supplement to increase the immunity in children, for children? बच्चों के लिए immunity के लिए मैं again I'm repeating, बच्चों के लिए ऐसा एक ही ingredient से और चवनप्राशन से आपका immunity नहीं बढ़ने वाला है. It is mainly the diet and exercise. आपको activity होना चाहिए body में, then only your metabolism will work. So then comes the medicinal immunity. वो गुडूची से हो जाएगा, अश्वगंधा and also help for बच्चों के लिए. अश्वगंधा milk में डाल के एक चम if it is a small kid less than 5 years, then 3 grams of ashwagandha, 1 glass of milk, 1 teaspoon of sugar, अच्छा से boil करना है, वो पी सकते हैं बच्चों के लिए. If the kid is having good अच्छा से वो डाइजेस्टिव अग्नि अच्छा है, अपेटाइट इज गुड, देन कैन गिव विद मिल्क. अदरवाइज इट कैन इट शुड बी गिवन विद वाटर एंड अगेन देर आर सो मेनी मीडियम. यू कैन गिव विद घृता ऑल्सो बट डिपेंडिंग अपॉन द स्टेटस ऑफ द किड. अगर उनको बीच बीच में बीमारी आता है और कोल्ड है और वो सब इम्यूनिटी डिसऑर्डर है तो वो ट्रीट करने के लिए फर्स्ट लाइन इज टू
see what is the status of the condition, then only we should give what medium mein wo dena hai. Milk ke saath de sakte hai, ghee ke saath de sakte hai, paani ke saath bhi de sakte hai. If the kid is having good appetite, then you can go with milk, ashwagandha and milk is a good option. Thank you very much, ma'am. And one question is that please suggest a single herb for the energy level booster. एनर्जी लेवल बूस्टर मैंने पहले भी बोला अश्वगंधा इज द बेस्ट वन फॉर बॉडी बिल्डिंग के लिए एनर्जी बिल्डिंग के लिए वो सब बल्य ड्रग है बाला वो इट गिव्स द बाला सो अश्वगंधा इज द बेस्ट चॉइस फॉर इफ यू बहुत थकावट होता है फेटिक होता है बीच बीच में इफ यू आर नॉट फीलिंग वेल इन बिच देन यू कैन टेक अश्वगंधा एंड क्वेश्चन फ्रॉम सुनील माहेश्वरी दैट व्हाट इज द बेस्ट ट्रीटमेंट फॉर हाइपर एसिडिटी हाइपर एसिडिटी के लिए आपको गुडूजी क्षीर पाकम लेना पड़ेगा गुडूजी विथ मिल्क मिल्क एक 1 teaspoon गुडूजी इन 1 glass ऑफ मिल्क एंड अच्छा से बॉईल करके क्षीर पाकम बोलता है वो दैट यू कैन टेक फॉर हाइपर एसिडिटी के लिए उसके बाद देयर इज नेक्स्ट लेवल ऑफ कोर्स इज देयर लाइक घृतपानम एंड ऑल दैट यू हैव टू कंसल्ट ए डॉक्टर बट फर्स्ट थिंग as of now you can start with guduji water or guduji kshirapagam or dhaniya is also a good ingredient dhaniya ka seeds dhaniya seeds dal ke pani banayega to bhi that is also a good thing for hyperacidity and one more question from shweta that what is the best herb supplement for to increase the children's hunger bachcho ki bhook badhane ke liye kya बच्चों को भूख बढ़ाने के लिए मैंने बोला शुंडी ड्राई जिंजर का पानी दे सकते हैं ड्राई जिंजर 2 चुटकी 2 pinches ऑफ ड्राई जिंजर इन 1 liter ऑफ वाटर अच्छा से बॉईल करना है वो पानी बीच बीच में ये बच्चे को ल्यूकवार्म में देना है थोड़ा गरम गरम देना है गुनगुना में देना है तो भूख हो जाएगा लेकिन फिर भी यू हैव टू अवॉइड मिल्क अगर बच्चे को भूख नहीं है तो बीच बीच में दूध नहीं देने का सिर्फ पानी और लाइट डाइट एक बार भूख अच्छा से हो जाएगा देन ओनली यू शुड स्टार्ट गिविंग मिल्क तो भूख बढ़ाने के लिए गुडूजी विल आल्सो हेल्प बट बेटर फॉर किड्स गुडूजी थोड़ा तिक्ता बिटर टेस्ट है बच्चों के लिए थोड़ा सूटेबल नहीं होगा तो शुंडी इज अ गुड ड्राई जिंजर पाउडर इज अ बेस्ट ड्रग ओके एंड वन लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम माय साइड दैट व्हाट इज द बेस्ट यू नो रेमेडीज और व्हाटएवर यू कैन टेक फॉर दिस प्रेजेंट सिचुएशन प्रेजेंट सिचुएशन में ये इन्फेक्टिव स्टेटस में आपको इफ़ यू हैव टू इम्प्रूव योर इम्यूनिटी देन मैंने बोला लाइट फूड इज द फर्स्ट लाइन ऑफ चॉइस लाइट फूड आपका डाइट में हम घर में ऐसे ही बैठते हैं बीच बीच में हम बोर हो जाता है वी विल ईट समथिंग वी विल मेक समथिंग हम घर पे है सो दैट इज अ फर्स्ट गलती हम वी आर डूइंग सो ईट लाइट फूड स्पेशली ड्यूरिंग डिनर टाइम्स ईट लाइट फूड नो जंक फूड नो क्रीमी फूड नो ड्राई फ्रूट्स ये सब थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ता है देन आवर मेटाबॉलिज्म विल बी गुड अगेन नेक्स्ट थिंग इज एम्प्टी स्टमक में एक्सरसाइज करना है एम्प्टी स्टमक में एक्सरसाइज करेगा तो अगेन इट विल इम्प्रूव योर मेटाबॉलिज्म सो मेटाबॉलिज्म एक बार ठीक है तो इन्फेक्शन का चांसेस बहुत कम है बेटर देन टेकिंग श्यवनप्राशन एंड ऑल यू कैन ईजिली गो विद दिस लाइफ स्टाइल Like change your lifestyle early morning empty stomach mein exercise acha khana peena means very light it should be very light like rice and dal is the best option light food mein and control the intake of mangoes and fruits zyada nahi lene ka limit mein lena because sheeta guna hai the fruits they are heavy to digest in as per ayurveda fruits are very heavy to digest so light digesting food should be taken in between drink warm water boiled water aajkal log filter water peete hain filter water is aamapana means that water which gives toxins to your body so metabolism is again disturbed because of that water so drink boiled water if you can have any problem like acidity is there dhaniya dalna hai if you are not having enough appetite add dry ginger powder wo sab aapke hisab se hai aur doctor ke consultation ke baad you can add the what type aur koi bhi nahi hai aapke paas you are confused then drink only warm water is the best solution drink beech beech mein ye flask mein aur thermos mein rakh lijiye aur pani garam garam pani pee lijiye there are so many medicines are also there if you are infect agar ek bar aapko infection ho gaya there is acha se ek protocol hai ayurveda mein kya karna hai infective status mein लेकिन आयुर्वेदा इज नेवर गिवन ए चांस सो वी कांट डू एनीथिंग
बट इट इज देयर, विलवादी गुलिका इज देयर, षडंग पानीयन इज देयर, देयर आर सो मेनी मेडिसिंस टू ट्रीट दिस कोविड और वॉट एवर वायरल इन्फेक्शन के लिए वी आर हैविंग इनफ नंबर ऑफ मेडिसिंस आर देयर बट नो चांसेस गिवन. सो दैट इज द थिंग्स, एक्सरसाइज, फूड, पानी, ये थ्री. उसके बाद वी कैन गो फॉर एनी रसायन ड्रग्स लाइक गुडूजी का टैबलेट्स ले सकते हैं, इंदुकांदम का भी टैबलेट्स ले सकते हैं फॉर इम्यूनिटी के लिए. So that all depends upon the status of the body and avastha of the patient, bala of the patient, age of the patient. Uske hisab se we can decide what medicine. But normal lifestyle, normal boiled pani, good exercise. These are the three things. Thank you very much for this beautiful session of single herbal supplement and also the one of the three most important ingredient which you have mentioned, guduchi, ashwagandha and shunti. And also thank you very much for explaining it very smoothly with the use of Sanskrit. You merged the Ayurveda very smoothly, so the session, our audience love this session. We would like to connect with you for with further more session also. Yeah, so we are now leaving this session, and thank you very much viewers for joining this session. Thank you Dr. Anila for joining with us. And I would like to tell my viewers, our audience, that please stay at home and take and precautions as the doctor's suggestion. Yeah, so we are keeping this session live ahead. Keep in touch with us. We are going to conduct one more live session on this Friday. It's the same 5 p.m. So stay in touch with us. Thank you very much. Thank you, sir.